2020, with a series of lectures delivered by various motivational speakers. In an effort to positively restructure lives of the students affected by drug abuse, another series of motivational speeches on healthy and happy living was also conducted, and ongoing yoga sessions are also available for the same purpose. This positive restructuring of students' lives has carried on through a collaboration between IFY and CUTM through the free certificate course Discover Yourself, available in both offline and online modes for CUTM students, that saw a participation of 200 plus students, and the advanced level online free certificate course Spiritual Scientist. As a part of the awareness program, daily online reading sessions of the Srimad Bhagavad Gita are also available for the students. Shri Tukaram Dasji, Director IYF Bhuvaneshwar, has a B.Tech in Chemical Engineering and has worked as a Control Systems Engineer with Fluor Daniel. An eloquent speaker, mentor, counselor and coach, he has dedicated himself as a traveling preacher and monk with an expertise in presenting Vedic knowledge in a lucid, practical manner, and specializes in giving spiritual solutions to modern day problems of life. And now I would request him to deliver his talk on the journey of IYF with CUTM. No, sir. Hare Krishna. So we are very grateful to all of you for your come here, and especially I'm grateful to President Sir and the CUTM management. Actually, this started in 2018. So we were going in different colleges, but we were not getting good response. And somehow we ended up here in Centurion. So we came here and we reached to Sangram Sir, and he was so welcoming that at once he accepted all our proposals, and we started with induction program, but then it turned out to be a, like, we have now so many courses running here. So first of all, my thanks to Sangram Sir, that you are the one with whom, like, he was the first point of contact. Since then we are doing many programs. As it was said that we did Discover Yourself sessions, we have Spiritual Scientist sessions, we have online and offline programs going on. So basically the purpose of all these programs is to give you higher taste. Every one of us are looking for happiness, and today Prabhuji will be telling us more about it. There are different platforms of happiness. Happiness that we derive on bodily platform, happiness that we derive on mental platform, happiness that we derive from intellectual platform, happiness that we derive from egoistic platform. But the ultimate need of the soul is to get spiritual happiness. So with this initiative, we are trying to give some sort of spiritual taste. As it is clearly said that we are running some de-addiction programs. So now these de-addiction programs have two categories. Number one, those who are already addicted, to bring them out of addiction. And those who are not yet addicted, but on the verge of addiction, at any moment they can come down. So how to prevent them? So these two things we are taking care of, like if somebody is already addicted. So again, there are two ways to get them out. One is the clinical procedure. We give medicines, we give some kinds of treatments, but that is very unhealthy way of bringing people out of addictions. But another way is, let's give them better addiction. Let's give them better taste. So everybody,
come out of all the radicals. So this is how actually Srila Prabhupada started this movement in America. He went to the hippies and preached them the message of Bhagavad Gita, gave them the holy name, and just by developing higher taste, they could easily give up the lower ones. So spiritual life is not about giving up the taste. Spiritual life is all about raising our standard, getting higher taste. So we don't believe much on clinical procedures for de-addictions because we have seen that it's not very effective. But if someone stays with us for some time, chant the holy name, read Bhagavad Gita, associate with devotees, dance in ecstasy, take prasadam, and we see people coming out of all sorts of addictions very easily, very quickly. So this is how we are trying to give some sort of help to the society. Like, there are two things. One is character, another is competence. So all the universities of this world are working hard to bring competence in their children, in their students. But then there are very less universities, those are actually working upon how to raise the character. And we are especially grateful to Sir because he has the vision. Just now he was telling that we should have so many courses. We should have a center here in this university. Sir specifically told to our temple president present here that we should have one ISKCON center here within the university so that students can come here. So Centurion University will take care of their competence and now as well as character. So again, this is a great initiative and not many universities are doing that. So now we are very much encouraged. We are very much fortunate that we are here with all of you and you are giving such a good response. I'll not take much time, but I'll say one last thing. Like, people have this doubt, is this spiritual life really effective? So our answer is, pehle istemal karein, phir vishwas karein. So kindly take some time, attend our sessions, take part in our courses, see for yourself, is it working or not? For us, it worked. So therefore, very confidently we can say it will work for you as well. So we all are coming from engineering background. We all had different sorts of addictions, but the process worked very well for us. And therefore we are confidently telling, we are experiencing the higher taste, we are experiencing the joy, the promised joy, the promised happiness. And just now when Prabhu will start his speech, so you can very easily correlate that. So thank you all very much. CUTM students, management, President Sir, and especially Sangram Sir, that you have helped us a lot. And from our side, we promise that whatever sorts of courses we can customize according to the needs of the students, we can have sessions for faculties as well, we can have sessions for staff as well. We have a center close to our university, the youth center. We are trying to cultivate some youth in leadership skills. So we have the facility for fooding, lodging. But it's not just like a normal hostel. It's like a kind of jet age gurukul. It's a gurukul, but a modern style gurukul. Students, they are get up early in the morning, around 4 o'clock, 4:30. They take their bath, meditate, chant some mantras, have prayers. Every day they enrich themselves with the knowledge of Bhagavad Gita and take very healthy diet, prasadam, and then they come to college. But this is very few in number.
But if sir will allow us, so we'll have similar kind of environment here in the hostel itself. So how many of you would like to join this kind of venue? Very less? Are you fearful and you'll have to get up more in the morning, 4 o'clock? Is that the reason? So Prabhuji will tell you the benefits of getting up early in the morning. Thank you all very much. Hare Krishna. Hello. Thank you, sir, for sharing that inspirational message. Our president and founder, Dr. Muktikanta Mishra, is a passionate educator with visions of offering an education oriented towards teaching human values and livelihood. He has taken it as a mission of life and real-time personal social responsibility to turn around underdeveloped places and take it to a national level through qualitative improvement, a curricular, co-curricular and extracurricular activities. Dr. Mishra's career started in the corporate sector, where he has worked for over 18 years in various positions, the most noteworthy of them being in the marketing department at Hindustan Petroleum Corporation Limited. Other places that he worked for are the Industrial Development Corporation of Orissa Limited, India, and at Kinhill Engineers Private Limited, Melbourne, Australia. The responsibilities included branding, strategy, pricing, quality control, CSR issues, and finally, industrial relation problems. This provided an analytical framework and expertise to comprehend the existing problems and issues and anticipate future threats. Now, that was a brief introduction of Dr. Muktikanta Mishra. I would now request him to share his thoughts on this auspicious occasion. Good afternoon to all of you. Actually, main thoda Hindi, Ingraji, Odia sab mila ke baat karta hun. You know, after long, I am seeing all of you and these multiple, you know, dress colors. You are like the butterflies in my garden. And such a beautiful thing, we are talking about happiness. I have many stories about happiness. I will not get into that. I will leave the platform to Guruji for that. But in fact, I am very, very pleased, and all the kids there, so many colors, probably will be the most colorful university in the world. And now, you know, before me, Guruji was talking about that competency and character. Most of the universities do not give competency, they give certificates. In Centurion, we give both competency and certificate and all character. So, but the problem is that he was asking that 4 o'clock. He doesn't know that Netflix and all your mobile phones continue till 5 o'clock in the morning and you miss the class. Getting up is not the issue, sleeping is the issue. So de-addiction ka jo baat kar rahe the, wo khud mobile phone mein pakde the. Yo mobile phone se de-addiction kaisa hoga? Tum log ka aur guru ji ka bhi. Mere paas bhi hai, main chipa ke rakha hu. To ye hum log ka jo, you know, we are addicted to the technology and so-called technology, and each of you have got 2 mobile phones. Ek tumhara office ka jo bhi tumhara kaam hai, dusra tumhara girlfriend nahi to boyfriend ke liye. और फीस नहीं दे के मोबाइल फोन में चार्ज कराते हो तुम लोग. तो एनीवे वो जो भी है वो हैप्पीनेस का बात कर रहा हूँ. ये बिकॉज इट गिव्स यू हैप्पीनेस, यू गॉट 2 मोबाइल फोन्स. वो कल चलेगा तो नाउ पीपल हैव ऑल्सो मल्टीपल बॉयफ्रेंड्स एंड गर्लफ्रेंड्स, सो मल्टीपल फोन्स लोग लेके पकड़ते हैं. तो ये सब हैप्पीनेस इंडेक्स का एक तो रास्ता है. तो हैप्पीनेस इज नॉट परमानेंट. यू सी इन ए सिचुएशन यू फील हैप्पी अबाउट इट, बट दैट इज नॉट हाउ डू वी गेट परमानेंट हैप्पीनेस. That's what it says, that you know, discover yourself. ये अपने आप को कैसा जो आप, आई डोंट नो, तुम लोग देखे होंगे नहीं टी वी में काफ़ी डिस्कवरी इंडिया को काफ़ी हमारा चलता रहता है. डिस्कवर इंडिया, डिस्कवर दिस, डिस्कवर दैट, वो वाला सीरियल नहीं, ये डिस्कवरिंग सेल्फ. जो अपनी हैप्पीनेस है
वो जो भी बात करते हैं वो अपने अंदर ही है। हमको किसी किस में खुशी लगता है। आज मैं सपोज कैंपस को आया, आप लोग का जो जूलॉजी पटनी का जो स्टूडेंट हैं काफ़ी सारे लोग नहीं गए होंगे, हमारा एक बीबीसी है, बटरफ्लाइज बीज एंड कैक्टस गार्डन है, काफ़ी सारे लोग नहीं जाते होंगे वहाँ। जो पढ़ने के लिए जाते हैं उनका ज़्यादा रहता है कि कौन सा लड़की को पटाना है, तो भाई दो ज़्यादा खुश हुआ मत करो, मैं सीसीटीवी लगा रहा हूँ, परसों से संडे को वहाँ सीसीटीवी लग जाएगा। तो ये जो है तुम लोग को जो हम जो ये जो इकोसिस्टम है सेंचुरियन का, कहीं भी कैंपस में आप जाइए, कोई भी कैंपस में है, हम हमेशा देखते हैं कि जो हमारा धरित्री माँ है उसके साथ कैसे कनेक्ट करें। मेरे को माता धरित्री के साथ कनेक्ट करके मेरे को खुशी लगता है। वी मस्ट टेक केयर ऑफ द मदर अर्थ, वो मेरे को खुशी लगता है। तो अपना जो मकसद है यू हैव टू डिफाइन। तो प्राइमरी हैप्पीनेस, सेकेंडरी हैप्पीनेस, एंसिलरी हैप्पीनेस, देर आर वेरियस कैटेगरीज ऑफ हैप्पीनेस। ये मेरा एक मॉडर्न सोच है। मैं ट्रेडिशनल में बिलीव करता हूँ लेकिन मैं एक मॉडर्न वर्ल्ड में हूँ, मैं उसी में रास्ते में चलता हूँ। बट ये जो लोग जितने भी बैठे हैं यहाँ, येस ऑल ऑफ देम हैव स्टडीड द बेस्ट, दे हैव गॉन टू द बेस्ट ऑफ द इंस्टीट्यूट्स, ही हैज वर्कड इन द ऑर्गेनाइजेशन, प्रोबेबली मेनी ऑफ अस विल बी एन एस्पिरेशनल, बट ही लेफ्ट एवरीथिंग एंड जॉइन दिस। ही फाइंड्स फॉर हिम दैट इज द हैप्पीनेस, बट इज नॉट दैट एवरीबडी हैज टू बिकम लाइक हिम, बट द एक्सपीरियंस व्हाट ही हैज on that path, that gives a kind of, you know, inspiration to you or defines your destination, what you want to do in life. Once you decide that what you want to do in life, how you do that, and always you ask the question why. Yeah, I think after this talk, I will not take much of time, this is not my day today, but I am so pleased to see you, all of you, after this COVID 2 years lull, 2 years completely closure. And you know, all of you, don't become bees, because I don't want to get stung by you. Tum thoda wo madhumakhi mere kaato mat, wo butterfly ban ke raho, theek hai? To ye, and thank you very much for all of you attending, both people here, people there, and I'm so pleased today, and thank you very much for coming, and mera koti koti namo namo pranam aap log ko, aap aaye hain jitne, aur hum ek iskan ka yahan center kholenge, uske I don't know, it's just an idea, I didn't know that hum log ka yahan iskan ka course chalta hai, and I'm very sorry about that Sangram, I didn't know about it, but isko thoda hum jo padhai karte hain, jo hamara jo stress and strain chalta rehta hai, aur sab log stress mein hai, aap log classroom mein baithte ho, parents paisa dete hain, aap log ko sab kuch yahan milta hai, phir bhi aap stress mein hain, mere ko loan hai, mere ko teachers bhag jate hain, aap log class nahi aate ho, padhai theek se nahi hoti, uska stress mere ko hai, hum sabko stress hai, कुछ ना कुछ स्ट्रेस चलता रहता है, लेकिन ये जो स्ट्रेस के अंदर अपना हैप्पीनेस ढूंढना बहुत जरूरी होता है, और वो हैप्पीनेस जो डिस्कवर योरसेल्फ से आता है। तो थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू, एंड हरे कृष्णा, थैंक यू। थैंक यू सर फॉर दोज काइंड वर्ड्स। Shri Amok Leela Das Ji, Director of IYF Dwarka, New Delhi, is connected to ISKCON for the last 21 years and is a teacher of Bhakti Shastra and IDC courses at ISKCON. He worked as a software engineer in MNCs like HP, Aon Hewitt in India, as well as in New Jersey, US for 6 years. He is a guest faculty of IIM Ahmedabad for BG course on Management Sutras. He's also a speaker at IIT Patna, IIT Delhi, NIT Jalandhar, NSUT, Delhi University, AIIMS, COEP, and many other science and medical colleges, and the speaker for weekly live Q&A sessions for Radio Nasha Z107.2. He's a motivational and inspirational source for thousands of youths via YouTube and delivers lectures around the world. He's also the director of WeServe, a corporate training program, and the script writer for Vaikuntha Players Drama Group. And today, he will deliver a talk on Discover Yourself, followed by a Q&A session. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much, Central University, for inviting me. And today we are going to discuss something very, very important. Discover yourself. क्योंकि self को जानना बहुत ज़रूरी है. We are so much interested in selfie. But what about self? Self gets ignored behind the selfies. Now there is no one who is selfish. Everyone is selfie. That's it. Okay, before I begin, all those who are blessed with index finger,
प्लीज रेज योर इंडेक्स फिंगर. जिस जिसको भगवान ने इंडेक्स फिंगर दी है, ऊपर वाले भी स्वर्ग में जो बैठे हुए हैं. ओके, टच योर हेड, टच योर नोज, टच योर चिन, टच योर बेली, टच योर नी. नाउ टच योर सेल्फ. जब सेल्फ आता है सो देन फिंगर इज क्लूलेस. सो वी आर टू रियली फर्स्ट डिस्कवर आर ओन सेल्व्स. दैट्स सो वेरी इंपॉर्टेंट. अगर हम सेल्फ को डिस्कवर नहीं करेंगे ना, बाकी सब कुछ हमारा गड़बड़ जाएगा. लाइक फॉर एग्जाम्पल, इन केस यू सॉल्व अ मैथमेटिकल प्रॉब्लम एंड यू मेक मिस्टेक ऑन द फर्स्ट लाइन, पहली लाइन में आपने गलती कर दी. लाइक जैसे ब्रैकेट के बाहर अगर माइनस होता है तो ब्रैकेट खुलने के बाद अंदर के सारे साइन चेंज होते हैं, राइट? जो लोग मैथ्स पढ़ते हैं जानते हैं इस बारे में. पर इनकेस अगर आप ब्रैकेट खोलते हैं, माइनस बाहर था लेकिन आपने साइन चेंज नहीं किए, तो आप भले ही उसमें ट्रिग्नोमेट्री लगाएं, उसमें कॉम्प्लेक्स नंबर्स लगाएं, डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन लगाएं, कुछ भी लगाएं, आंसर सही आएगा गलत आएगा? गलत आएगा, क्योंकि पहली लाइन में गलती हो जाए, नीचे डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन कैलकुलस फला ढिमका ट्रिग्नोमेट्री अलजेब्रा कुछ काम नहीं आने का, आंसर आएगा गलत. तो उसी तरह से अगर सेल्फ के बारे में अगर हम नहीं जानते, देन वट एवर वी मे डू इट वुड बी मीनिंगलेस इन लाइफ. वी शुड नो अबाउट सेल्फ. एक बार दो लोग थे और दोनों क्या कर रहे थे, एक आदमी ना फावड़े से खोदता था और दूसरा मिट्टी लेकर के उसको भर देता था. फिर पहला वाला खोदता था, दूसरा वाला मिट्टी डालता था. पहला वाला खोदता था, दूसरा वाला मिट्टी डालता था. तो वहाँ पर सेंचुरियन का एक लड़का था, उसने देखा ये दो लोग क्या टाइम पास कर रहे हैं यार, ये कि क्या है, तुम लोग क्या टाइम पास कर रहे हो भाई? एक गड्ढा खोदता है, दूसरा मिट्टी भरता है उसमें, वो एक पटने की मिट्टी निकालता है, एक मिट्टी डालता है, क्या कर रहे हो यार तुम लोग, ये यू आर डूइंग टाइम पास, व्हाट्स दिस? तो इन्होंने बताया कि एक्चुअली वी आर द टीम ऑफ थ्री, हम लोग तीन लोगों की टीम है हमारी. पहले का काम है गड्ढा खोदना, दूसरे का काम है बीज डालना, तीसरे का काम है मिट्टी डालना उसके ऊपर. दूसरा वाला आज आया नहीं, हमने सोचा हम तो अपना काम करें. ये समझदारी है, समझदारी नहीं है, राइट? सो सिमिलरली अगर हम बीज बढ़ते रहे, फिर से साइंटिस्ट ने पूछा, अच्छा बोटमैन प्लीज टेल मी कि तेरे शहर में विच इज द लेटेस्ट ऑटोमोबाइल, इज इट BMW, इज इट ऑडी, इज इट शेवरले और इज इट बेंटले, जैगुआर, विच इज द लेटेस्ट वन? बोटमैन बोला, साहब हम तो गरीब आदमी हैं साहब, हम तो बस नदी के इस पार से उस पार जाते हैं, उस पार से इस पार आते हैं, हमें क्या पता साहब. तो साइंटिस्ट ने बोला, तेरे को ये तक नहीं पता कि तेरे शहर में विच इज द लेटेस्ट ऑटोमोबाइल अराइड? अरे बाबा, 50% ऑफ योर लाइफ इज सिंपली अ वेस्ट. सफर और आगे बढ़ा. कुछ समय बाद फिर से साइंटिस्ट ने पूछा, अच्छा बोट वाला, ओ यू बोट मैन, टेल मी विच आर वेरियस फूड कोर्ट्स इन योर सिटी, कहाँ कहाँ हम खाने के लिए जा सकते हैं? मैकडोनल्ड्स में जा सकते हैं हम, विम्पी में जा सकते हैं हम, पिज़्ज़ा हट में जा सकते हैं हम, डोमिनोज में जा सकते हैं, खाने के लिए कहाँ जाना चाहिए भाई? सुबोट वाला बोला, साहब हम तो गरीब आदमी हैं साहब, हम तो बस नदी के इस पार से उस पार जाते हैं, उस पार से इस पार आते हैं, हमें क्या पता साहब. साइंटिस्ट ने कहा, ओहो यू इलिटरेट फेलो, यू फूल, तेरे को यही नहीं पता खाने के लिए कहाँ जाना चाहिए? 75% ऑफ योर लाइफ इज सिंपली अ वेस्ट. सफर और आगे बढ़ा, सफर जैसे आगे बढ़ा, देन बोथ ऑफ देम दे डिस्कवर्ड दैट देयर वाज अ व्हर्लपूल. यू नो व्हर्लपूल, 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 वॉशिंग मशीन की बात नहीं कर रहा मैं, व्हर्लपूल. तेरे व्हाट इज दैट? बोटमैन ने बोला, अरे साहब दिस इज व्हर्लपूल, ये तो भंवर है. और भंवर में क्या होता है? भंवर में एवरीथिंग इज सक्ड इनसाइड. द ओनली वे टू सेव योर सेल्फ इज टू जंप एंड स्विम एंड गो टू द बैंक. तो बोटमैन ने पूछा, साहब जी आपको तैरना तो आता है ना? बोटमैन ने, तो साइंटिस्ट ने बोला, नहीं तैरना तो नहीं आता. तो बोटमैन ने बोला, सर आपकी तो 100% लाइफ इज सिंपली अ वेस्ट.
Now this scientist knew everything. इसको ये पता है फूड कोर्ट कौन सा होता है, खाना कहाँ जाना खाना चाहिए, ये खाना चाहिए, वो खाना चाहिए. लेटेस्ट ऑटोमोबाइल विच हैज अराइव्ड इन द सिटी, उसको ये भी पता है कौन सी गाड़ी में बढ़िया रहेगा, किसका डिजिटल सराउंड साउंड है, क्या क्या फीचर्स हैं उसके अंदर, पता है इसको. इस तरह से हमको भी बहुत कुछ पता होता है लाइफ के अंदर. बट इफ वी डू नॉट नो अबाउट द सेल्फ एंड वी डू नॉट नरिश द सेल्फ, देन इवन दो वी मे हैव एवरीथिंग, स्टिल वी रिमेन सो हॉलो, सो शैलो. Like there is a saying, some people are so poor, so poor, so poor that all they have is just money. कुछ लोग इतने गरीब होते हैं, इतने गरीब होते हैं, इतने ज़्यादा गरीब होते हैं कि उनके पास बस एक ही चीज़ है, क्या? पैसा. सर और कुछ है? नहीं है, पैसा ही है मेरे पास, और कुछ है? नहीं है साहब. Poor fellow. So the person who doesn't know about oneself, even though he may have all kinds of power, post, position, beauty, comforts, fame, name, everything which we think is happiness, still the person is not happy. Aur duniya mein aap dekho jitna samaj seva bhi hoti hai, even social work is only to the level of body, but nobody cares for the soul. Everything is for body. Khana peena body ke liye, सो जाना बॉडी के लिए, जिम जाना, डोले बनाना ताकि एक दिन डोली उठाऊंगा, किसके लिए? वो ही बॉडी के लिए. इवन हमारी हमारी भाषा भी ऐसी है. हाउ इज एवरी बॉडी, इज सम बॉडी देयर, एवरी बॉडी, एनी बॉडी, एवरी बॉडी, बॉडी बॉडी, बॉडी बॉडी, बॉडी बॉडी. सर सोल, सोल, हाँ मेरे जूते के नीचे सोल है ना, पीवीसी का सोल, लेदर का सोल. सर स्पिरिट सोल है, कौन सा? सर स्पिरिट, स्पिरिट तो नहीं पता, स्प्राइट पता है. स्प्राइट बुझाए प्यास, बाकी ऑल बकवास, यही पता है बस हमको साहब. सो देर इज नो नॉलेज ऑफ द सोल, देर इज नो नॉलेज ऑफ सेल्फ. तो इसीलिए डिस्कवरिंग योर सेल्फ इज सो वेरी इंपॉर्टेंट. आप दुनिया जहान में सब कुछ कर लें पर सोल की आप चिंता ना करें तो क्या होगा? If there is a person who is polishing the cage but is not feeding the parrot inside the cage, what will happen to the parrot? The parrot will die. So ye body kya hai? It's also like a cage. And there is a soul, the self. Tota bichara kehta hai, bhai sahab, oh bhai sahab, hame kuch khila do yaar. Oh shut up man, shut up, we don't care. And when we do not care for the soul, तो आपके पास अगर सब कुछ भी होगा, you may have best of the degrees and the best of the money, the best of everything, yet you will not be happy. अच्छा एक सवाल पूछूं आप लोगों से, हम सबके जीवन का लक्ष्य एक होता है या हम सबके जीवन का लक्ष्य अलग अलग होता है? कौन कौन मानता है अलग अलग होता है? हाथ खड़ा करें. वाओ भाई साहब, बहुत समझदार लोग हो यार आप लोग, भाई क्या बात है. तो हम सबके जीवन का लक्ष्य अलग अलग है. अगर किसी से पूछे है इधर आ जरा, तेरे को लाइफ में क्या बनना है? कह मैं इंजीनियर बनूंगा. अच्छा तेरा लक्ष्य क्या है? इंजीनियर. उससे फिर क्या होगा? मेरी नौकरी लग जाएगी. अच्छा फिर उससे क्या होगा? मैं पैसा कमाऊंगा. फिर उससे क्या होगा? मेरा घर होगा बड़ा सा. उससे क्या होगा? मैं घर में आराम करूंगा. आराम करने से क्या होगा? मैं खुश रहूंगा. क्या होगा? खुश रहूंगा. अच्छा किसी और से पूछते हैं, आप क्या करना चाहते हैं जिंदगी में? मैं बिजनेस करूंगा, एंटरप्रेन्योर बनूंगा. अच्छा उससे क्या होगा? मैं पैसा कमाऊंगा. उससे क्या होगा? मैं दुनिया में घूमने के लिए जाऊंगा. उससे क्या होगा? मैं खुश रहूंगा. सारी कहानी कहां के रुकती है? मैं खुश रहूंगा, राइट? तो हम सबके जीवन का लक्ष्य एक है या अलग अलग है? एक है. हम सबके जीवन का लक्ष्य एक है. जो लोग यहां पर आए इस सेशन में, उनका लक्ष्य था खुशी. क्या चलो कुछ सुनेंगे ना, उसको सुनने के बाद जीवन में क्या आएगी? खुशी. और जो लोग यहां पे नहीं है, बाहर के घूम रहे हैं, कहता है अरे कोई गंजा बुलाया इन्होंने, इस कौन से पका देगा यार, चलो हम बाहर के घूम करके आते हैं, हम बाहर, हमको क्या मिलेगी? खुशी. तो लोग जो यहां पर हैं उनको भी क्या चाहिए? खुशी. और जो लोग यहां नहीं आए, अरे बोरिंग मैन, कोई दिल्ली से कोई गंजा मंगाया है, कौन सुनेगा? बाहर हम लोग खुश रहेंगे बाबा.
So each and every activity which we do in this world, each and every activity, लक्ष्य सिर्फ एक, क्या? खुशी. यस, पर खुशी कैसे मिलेगी कुछ नहीं पता. और इस दुनिया के अंदर खुशी की इतनी अच्छी एडवर्टीजमेंट होती है, बट खुशी लेकिन मिलेगी कहाँ मिलेगी नहीं पता. ईच एंड एवरी एक्टिविटी इज ड्रिवन फॉर दिस सिंगल गोल, खुशी. हम लोग पढ़ते हैं किसके लिए? खुशी के लिए. नौकरी करते हैं किसके लिए? खुशी के लिए. शादी करते हैं किसके लिए? खुशी के लिए. हम शॉपिंग करते हैं किसके लिए? खुशी के लिए. हम विंडो शॉपिंग करते हैं किसके लिए? खुशी के लिए. हम जीते हैं खुशी के लिए. इवन हम मरते हैं खुशी के लिए. आप कहें मरते हैं? यस, हम मरते भी तो खुशी के लिए. एक बार मुझे एक व्यक्ति मिला, मुझे बोला प्रभु जी मन करता है मर जाऊं, आई वॉन्ट टू कमिट सुसाइड. मैंने कहा अच्छा, तुमको पता है मरते वक्त कितना दर्द होता है? कहते कितना दर्द होता है प्रभु जी, कितना? मैंने कहा 40,000 बिच्छू अगर एक साथ काटे, ये 40,000 स्कॉर्पियंस बाइट यू साइमल्टेनियसली. जस्ट इमेजिन यू आर लाइंग डाउन सराउंडेड बाई 40,000 स्कॉर्पियंस और मार्क गेट सेट गो 40,000. दैट्स अ पेन ऑफ डेथ. वो मुझको बोला प्रभु जी मरूंगा तो 40,000 बिच्छू काटेंगे ना, आजकल मेरे को ना जिंदगी में 80,000 बिच्छू काट रहे हैं, मर जाऊंगा तो 40 पे आ जाऊंगा ना, मेरे को मर जाने दो. सो इवन व्हेन पीपल कमिट सुसाइड द गोल इज हैप्पीनेस. क्योंकि जिंदगी इतनी दर्द से भरी हुई है, इतने कष्ट से भरी हुई है, मर जाओ यार, काहे फिनाइल, काहे गैंडा ब्रांड फिनाइल. सो इवन पीपल कमिट सुसाइड सो दैट दे कैन बी हैप्पी. पर विश्वास मानिए, वी कैन नॉट बी कंप्लीटली हैप्पी अंटिल एंड अनलेस वी टेक केयर ऑफ द सोल. इफ द सोल इज नॉट हैप्पी, externally you can have some fun, externally we can have some fun, but happiness will come when the soul is happy, when the soul is happy. And that's why you'll see in this world, even though there are people who are from glamour industry, yet they are not happy. वो दारू भी पियेंगे, सिगरेट ही फूकेंगे, सुसाइड भी करेंगे, चाहे सुशांत सिंह राजपूत हो, चाहे वो दिव्या भारती हो, चाहे नफीसा जोसफ हो, they are from glamour industry, right? लोग इनके साथ सेल्फी खिंचाते हैं, इनसे ऑटोग्राफ मांगते हैं. तुम क्यों सुसाइड कर रहे हो यार, तुम्हारे पास सब कुछ है, दुखी हो गया? हाँ, कहाँ है एरिस्टोक्रेट? दे डू. सो दैट्स व्हाई वी सी दैट इवन दो देयर आर पीपल हु आर नॉट टेकिंग, दोज हु आर हैविंग एवरीथिंग, लेकिन जब सेल्फ की हम के ऊपर ध्यान नहीं देते, देन वी कैन नॉट बी हैप्पी. तो इसलिए सोल का ध्यान रखना. सोल, स्पिरिट सोल, वी ऑल आर सोल, वी आर पार्टिकल ऑफ कॉन्शियसनेस. फीलिंग्स, इमोशंस, आपकी फीलिंग्स और इमोशंस ही अगर खुश नहीं है, उसमें खुशी नहीं है. सो यू मे हैव ब्रांडेड क्लोथ्स, यू मे हैव ब्रांडेड फूड, एंड येट यू विल नॉट बी हैप्पी, बिकॉज हैप्पीनेस इज नॉट क्लॉथ डोप, क्लॉथ डीप. द हैप्पीनेस इज नॉट फूड डीप, happiness is soul deep. If soul is happy, you will be happy. So we should see ourselves, are we taking care of the soul? Agar koi vyakti self ke bare mein, soul ke bare mein bilkul chinta nahi karta, what will happen to him? Aap dekha kabhi kisi ko dekha hai jisko bhoot chala hota hai? Anybody who is haunted by a ghost? Have you seen any person who is haunted by a ghost? No, I have seen. मेरा एक दोस्त था, उसको he was haunted by a ghost. You know, जो the one who is haunted by a ghost, वो कैसे बातें करता है? मार डालूंगा, तेरे को मार डालूंगा. तो उसकी माँ बोलती है, अरे नहीं बेटा ऐसा नहीं बोलते मेरे बच्चे, तुझे भी मार डालूंगा. माँ बोलती है, अरे तू मुझे मार देगा? तो उसे पूछा कि तू ऐसे बातें क्यों बोल रहा है? तू कौन है? मेरा नाम सलीम, मेरी अनारकली भाग गई, मार डालूंगा. नाउ दिस पर्सन व्हाट ही इज, अब ये उस बारे में ही डजंट नाउ ही थिंक्स हिमसेल्फ टू बी सलीम, जबकि सलीम नहीं है, कुछ और है.
right? So anybody who does not know about the self is like haunted by a ghost. Woo. Woo. एक बार पंडित जवाहरलाल नेहरू ही वेंट टू एन मेंटल असाइलम, एक पागल खाने में गए देखने के लिए, पागल लोग सब ठीक ठाक है तो पागलों से मिल देखने के लिए गए। तो डॉक्टर से पूछा, इन पागलों में से सबसे कम हानिकारक पागल कौन सा है? तो डॉक्टर ने कहा, वो जो पीछे बैठा हुआ है वो कम हानिकारक है। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू गए उसके पास, उसके पास गए, उसने बोला आस पास जो है पागल ऐसे थे सारे पागल। तो उसने बोला, आप आसपास इन लोगों को ऐसा देख रहे हैं, आपको कैसा लग रहा है? तो उसने बोला, एक राजा अपनी प्रजा को इस हाल में देखे क्या क्या लगेगा उसको, पता लग गया पागल तो है भाई। तो उसने पूछा, आपका नाम क्या है वैसे? कहते मैं क्यों बताऊं, तू बता। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा, मेरा नाम है पंडित जवाहरलाल नेहरू और मैं इस देश का प्राइम मिनिस्टर हूँ। ये पागल इतना हंसा, हंस के। पंडित जवाहरलाल नेहरू का, एक्सक्यूज मी, मैंने जोक क्रैक नहीं किया, मैंने आपको अपने बारे में बताया दैट आई एम पंडित जवाहरलाल नेहरू एंड आई एम प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। ये पागल हंस के बोला, पता है 6 साल पहले मैं जब यहाँ आया था ना, मैं अभी यही बोलता था, अब तेरी बारी। So he used to think that he is Pandit Jawaharlal Nehru, even though he is not Pandit Jawaharlal Nehru. He is not, but he thinks that he is Pandit Jawaharlal Nehru. तो ऐसे में आदमी को हम क्या बोलते हैं? पागल। क्या बोलते हैं? पागल। उसी तरह से अगर हमको भी नहीं पता हो what is the real self, तो हम भी क्या हुए? पागल। और अभी अभी हमने प्रूव किया है, टच योर नोज, टच योर हेड, टच योर चिन, टच योर चेस्ट, बेली, टच योर नी, टच योर सेल्फ, तो हम भी क्या हुए? जोर से बोलो। हाँ, दुनिया में 99% लोग क्या है? पागल है। और पागलों की खास बात क्या होती है? पागल खुद को पागल नहीं मानता, कहता हम कैसे पागल, तू पागल, तेरा खानदान पागल, हम कैसे पागल। पर एक्चुअली अगर आप देखें ना, दुनिया में 99.99% लोग पागल ही हैं। सोचिए अगर आपको एक दुनिया में छोड़ दिया जाए जहां सबके सब पागल लोग हैं, सब घूम रहे हैं और सब ऐसे ही हैं। कैन यू बी हैप्पी इन दिस वर्ल्ड, इन दैट वर्ल्ड जहां सब पागल ही हैं? एंड दैट्स वन ऑफ द रीजन पीपल आर नॉट हैप्पी इन दिस वर्ल्ड, बिकॉज सबके सब क्या हैं? थोड़े बहुत। So one should know the real identity and what's the purpose of life. मान लो अगर कोई व्यक्ति को ट्रेन में चढ़े और कोई पूछे, भाई साहब आज ट्रेन में क्यों चढ़े? और बोले, जी कहते हैं जी सब चढ़े, हम भी चढ़ गए। अच्छा तो आप कहाँ उतरोगे? हैं जी जहाँ सब उतरेंगे हम भी उतर जाएंगे। तो ऐसे आदमी को क्या बोलोगे आप? समझदार की बेवकूफ? जोर से, यस। अच्छा कोई हमसे पूछे, भाई साहब आप क्यों जी रहे हो? हैं ये सब जी रहे हैं, हम भी जी रहे हैं। जिंदगी में तुमको क्या करना है? जो सब करेंगे हम भी कर लेंगे। तो ये आदमी समझदार है, बेवकूफ है? यस। और आप ये सर्वे कभी देखो, सर्वे कभी उड़ीसा में क्या, पूरी दुनिया जहान में कहीं सर्वे करके आओ, किसी से पूछो, एनीबडी हु इज शॉपिंग इन अ मॉल, एनीबडी हु इज डूइंग व्हाटएवर, सर आप क्यों जी रहे हो? हाँ? सब जी रहे हैं, हम भी जी रहे हैं। क्या करना लाइफ में? जो सब करेंगे हम भी कर लेंगे। 99.99% लोग आपको ये जवाब देंगे। और ये आदमी क्या है? पागल। इस दुनिया में ज्यादातर लोग पागलों के जैसे ही बिहेव करते हैं, जस्ट बिकॉज दे डू नॉट वर्क ऑन द रियल सेल्फ। अब अला सेल्फ को हम नरिश कैसे करते हैं? बिकॉज रियल सेल्फ इज सोल, आत्मा। आत्मा, आत्मा डजंट मीन घोस्ट। लोग ये मानते, ओह आत्मा की बात हो रही है यहाँ पर, आत्मा मतलब जिसके पांव उल्टे होते हैं, है? आत्मा जिसके बाल सफेद होते हैं, सफेद साड़ी पहन के रात को निकलती है, आत्मा, आत्मा।
That's not Atma. ये तो TV serial बने होते हैं. आत्मा अंधेरी रात में अमावस्या की रात थी. सफेद साड़ी पहनकर चमेली निकली. आत्मा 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 That is not Atma. Atma is the real self, right? Atma is real self. Self basically are your feelings, emotions, consciousness. That's Atma. तो अगर हमने consciousness को, feelings को, emotions को अगर हम उनका ध्यान नहीं रखेंगे, we cannot be happy. Like people go for body detox. They'll go to Haridwar, Rishikesh. They go to some retreat centers, naturopathy centers. Why? Body detox कराने का मांगता है. पर सर सोल का डिटॉक्स आप करते हैं? सर सोल सोल सो वी आर टू डिटॉक्स द सोल एज वेल. एंड बिकॉज द सोल इज स्पिरिचुअल तो कौन सी नॉलेज सोल को खुशी देगी? स्पिरिचुअल नॉलेज. हालांकि करियर वाली नॉलेज ये भी जरूरी है, नो डाउट 100% दिस इज ऑल्सो रिक्वायर्ड. हमने भी की, आप भी करिए, अच्छे से करिए. पर ये सोचना बस दिस नॉलेज और अब उसके बाद फिर नो अदर नॉलेज, ये नॉलेज भी जरूरी है, नो डाउट. हमें याद है कॉलेज के दिनों में वी यूज्ड टू से समुंदर जितना सिलेबस है नदी जितना पढ़ पाते हैं, बाल्टी भर समझ में आता है, गिलास भर लिख पाते हैं, चुल्लू भर नंबर आते हैं, उसमें डूब के मर जाते हैं. सही बात है. अरे हमारे कंप्यूटर साइंस में ये मोटी मोटी किताब होती थी, सी C++, जावा, और इसको देख के हम बोलते थे मर जावा. पर किया ना टाटा मैग्रह, क्यों? पापी पेट का सवाल है साहब, पापी पेट का सवाल. पर बॉडी में सिर्फ पेट ही है या और भी कुछ है? सोल भी है, हार्ट भी है. सो वी आर टू हैव द नॉलेज फॉर द सोल एज वेल. एंड दैट्स व्हाई भगवद गीता स्टार्ट्स विद द नॉलेज ऑफ सोल. And then it continues to rest of the chapters. But first, knowledge of the soul. Second chapter mein Lord Krishna talks about soul. Arjuna, you are lamenting because you are ignoring the soul. First, listen about soul. You are soul. Bhishma is soul. Dronacharya is soul. All of us are soul. Aur soul ki quality kya hai? Soul is ageless. Soul is deathless. Soul is birthless. Soul is fireproof. Soul is bulletproof. Soul is immortal. Just think about it. That's what you are. Ek meditation kare quickly. Just sit straight, everyone. Now close your eyes. Now what I say, just contemplate on that. And you can repeat after me. I, everyone, speak after me. I am a soul, a beautiful soul. There is no death to me. There is no old age to me. There is no disease to me. I am immortal. I am strong. No weapon can cut me. Nothing can burn me. I am a soul, unbreakable, unshakable, full of beautiful desires. I am a beautiful, sparkling, effulgent soul. Are you feeling strong? Are you feeling weak? Are you feeling strong? Are you feeling weak? You feel strong. Okay, now one more meditation. Thinking ourselves to be body. One more meditation. Close your eyes. Everyone, yes. I am a body. Anybody can cut me. Anybody can burn me. I can die. I can have diseases. My body will bend. And very soon, with miserable life, I'll finish. Anytime, any day. Are you feeling strong? Are you feeling weak? Weak. When you think you are body, you feel weak. And when you think that you are soul,
you feel strong. So you should always say that I am not the body, I am a soul and I live in this body. Please repeat after me. I am not the body. I am a soul who lives in this body. Yes. जब तक आप बॉडी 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 करते रहेंगे ना, यू आर ऑलवेज ससेप्टेबल टू फियरफुल सिचुएशन. कभी भी कुछ भी हो सकता है. एनीथिंग कैन हैपन. बट पीपल आर सो मच कंसर्न अबाउट बॉडी बॉडी बॉडी. एवरीथिंग इज फॉर बॉडी. जैसे ना एक लिफ्ट थी, इट वॉज वेरी स्लो लिफ्ट, धीरे धीरे नीचे आती थी. उसमें आदमी ने कहा, यार ये बहुत स्लो चलती है लिफ्ट यार. इतने स्काई स्क्रैपर बिल्डिंग है, 25th फ्लोर से नीचे आते आते जिंदगी बीत जाती है यार. तो उसने इंजीनियर को कॉन्टैक्ट किया. ये मिस्टर इंजीनियर प्लीज इसकी स्पीड बढ़ाओ यार. तो इंजीनियर ने देखा कि ना स्पीड बढ़ाने में बहुत खर्चा जाएगा, क्या किया जाए. उसने एक सिंपल सॉल्यूशन किया. व्हाट वाज दैट? लिफ्ट के अंदर शीशे लगवा दिए, मिरर्स. उसके बाद से कंप्लेंट आनी बंद. क्यों? जैसे हम शीशा देखते हैं ना, ओए या शीशे में आते भाई हाव भाव चेंज. लड़कियां अगर देख लेंगे अगर शीशा, हे मैंने एक लड़की को देखा, मैंने, शी वॉज इन कनॉट प्लेस इन दिल्ली, शी वॉज पासिंग बाय, एक कार के पीछे स्क्रीन होती है ना, स्क्रीन देखा उसने चलती जरूर. उसके बाद उसने हुक बनाया है ना, उंगली का हुक, और ऐसे बाल निकाला उसने एक. चल गई. ओह लॉर्ड, वी आर सो कॉन्शियस ऑफ द बॉडी, सो कॉन्शियस ऑफ द बॉडी. बट सोल हैज टू बी टेकन केयर ऑफ. अपार्ट फ्रॉम बॉडी, सोल हैज टू बी टेकन केयर ऑफ. गाड़ी में पेट्रोल डालना जरूरी है, लेकिन साथ में ड्राइवर को भी खिलाना जरूरी है, राइट? हम थोड़े गाड़ी चलनी है ना, ड्राइवर तो बैठा ही रहेगा, उसको क्यों खिलाएं? है कि नहीं? ठीक है, इज दिस फाइन? नो. वी ऑल्सो पुट द पेट्रोल द लुब्रिकेंट इन द व्हीकल एंड वी ऑल्सो फीड द ड्राइवर. बट वी डू नॉट फीड पेट्रोल एंड लुब्रिकेंट टू ड्राइवर. कहते चल दो ग्लास तू भी पी ले पेट्रोल, ये ले. गाड़ी में तो डाला ही है 10 लीटर, 1 लीटर तू ही पी, ये ले. थोड़ा सा और छाछ बना के लेके आए थे लुब्रिकेशन की, लुब्रिकेंट पिलाया. कैन वी डू दैट? नो. ड्राइवर की डाइट अलग है, गाड़ी की डाइट अलग है. उस तरह से बॉडी की डाइट अलग है, सोल की डाइट अलग है. क्योंकि सोल स्पिरिचुअल है, तो कौन सी डाइट होगी उसकी? स्पिरिचुअल, राइट? सोल की डाइट क्या होगी? स्पिरिचुअल, बिकॉज सोल इज स्पिरिचुअल. So it has to be given spiritual activities. Or spiritual activities is not an optional thing. It is mandatory. It is compulsory. Aap iske sisne suna hai, Maslow's need hierarchy. Who has heard of this? Maslow's need hierarchy. Padha hoga yaar school mein, NCERT mein. Bhul gaye? Kaun kaun bhul gaya? Haath khada kare. सब भूल गया था वो. प्रभु जी हमें क्या बता, कौन मैस्लॉ? अरे मैस्लॉज नीड हायरार्की, विच वाज इन एनसीईआरटी बुक, इट मेंशंस दैट वी हैव गॉट वेरियस लेवल्स ऑफ नीड्स. सबसे नीचे की नीड है फिजिकल नीड्स, उसके ऊपर सोशल नीड्स, इंटेलेक्चुअल नीड्स, मेंटल नीड्स, इगोइस्टिक नीड्स. सबसे ऊपर की जो नीड है वो है द नीड ऑफ सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, यानी कि सोल का ध्यान रखना, सेल्फ का ध्यान रखना. दैट्स द कोर ऑफ ऑल द नीड्स. और आपकी ये नीड अगर पूरी होती है ना, नीचे की नीड अगर थोड़ी आगे पीछे भी हो जाती है, यू आर ओके, यू आर बिंदास, जस्ट बिकॉज दिस नीड इज गेटिंग फुलफिल्ड. ऑन द कॉन्ट्ररी, अगर आपकी बाकी सारी नीड पूरी हो जाए लेकिन सोल की नीड पूरी नहीं हो रही, यू फील पता नहीं यार कुछ कमी है, पता नहीं क्या कमी है, कुछ कमी है यार, कुछ कमी है. इवन दो एवरीथिंग इज पक्का, एवरीथिंग इज गुड, एवरीथिंग इज बिंदास, इवन देन वी फील कुछ कमी है. व्हाई देयर इज डिससैटिस्फैक्शन? व्हाई? व्हाई? व्हाई?
क्योंकि बाकी सारी नीड्स पूरी कर रहे होते हैं, फिजिकल नीड्स, सोशल नीड्स, मेंटल नीड्स, इंटेलेक्चुअल नीड्स, इगोइस्टिक नीड्स, लेकिन स्पिरिचुअल नीड को कवर किसके लिए रखते हैं? दैट्स फॉर रिटायरमेंट के बाद। बस एक बार रिटायर हो जाएंगे देन वी विल गो टू टेम्पल एंड वी विल डू हरे कृष्णा। अभी तो हम जवान हैं यार, ये जवानी ला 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 है दीवानी। तो जवानी को हम रखते हैं दीवानी होने के लिए और बुढ़ापे को रखते हैं स्पिरिचुअलिटी के लिए। एंड दैट्स व्हाई थ्रू आउट आवर लाइफ वी आर नॉट एबल टू मैनेज स्ट्रेस, एंगर, एंग्जाइटी, केओस, वी आर नॉट एबल टू। व्हाई? बिकॉज स्पिरिचुअलिटी को रखा हमने किसके लिए? आफ्टर रिटायरमेंट करेंगे, यही सब करना है और क्या, हमें थोड़ी यार। यस, एक बार मैं ऑफिस से जब आया, व्हेन आई वाज वर्किंग, मैं ऑफिस से आया, मेरे हाथ में जप माला थी, आई वाज चैंटिंग हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो एक बूढ़े व्यक्ति मिले हमारे कॉलोनी के बाहर, खड़े हुए थे, सिगरेट पी रहे थे, कह रहे अरे बेटा ये तुम्हारे हाथ में तुमने क्या पकड़ लिया, माला पकड़ ली तुमने इस उम्र में, जवान आदमी हो यार तुम, तुम्हारे हाथ में तो माला नाम की लड़की का हाथ होना चाहिए था, और क्या तुम यार माला लेके घूम रहे हो यार तुम। मैंने कहा अंकल आपने बिल्कुल सही बोला, एक्चुअली इस्कॉन वाले है ना, ये मेरा ब्रेन वॉश कर दिया इन लोगों ने, मेरा दिमाग खराब कर दिया इन लोगों ने, आपने आज मुझे सही रास्ता दिखाया अंकल। तो मैंने कहा अंकल ये फिर ये हरे कृष्णा कब करते हैं बेटा, ये बुढ़ापे में करते हैं बेटा, अब भी थोड़ी करेंगे। मैंने कहा अंकल बिल्कुल सही बोला आपने। मैंने कहा अंकल आपकी उम्र कितनी है? कहते ऐसे को 55-56। मैंने कहा यानी कि आप बूढ़े हो चुके हैं राइट? कहते हाँ बेटा। मैंने कहा अंकल यानी आपको करना चाहिए हरे कृष्णा, मेरे को पीनी चाहिए सिगरेट राइट? आज से आपकी सिगरेट मेरी, मेरी माला आपकी। उसने वो कहते अरे बेटा जो करना करो करो, खुद करना नहीं औरों को करने नहीं देना, पर जो आदतें आपकी जवानी में लग जाती है ना बुढ़ापे तक फिर वो कंटिन्यू रहती हैं, बुढ़ापे में स्पिरिचुअलिटी कुछ नहीं हो पाती। इट्स वेरी डिफिकल्ट टू सी ओल्ड पीपल बिकमिंग स्पिरिचुअल बिकॉज थ्रू आउट आवर लाइफ वी हैव नॉट बीइंग स्पिरिचुअल, आदत ही नहीं। सो इसलिए सो वी शुड स्टार्ट द इनिंग्स ऑफ स्पिरिचुअलिटी नाउ नाउ। एंड व्हाट इज द यूएसपी ऑफ इंडिया? यू नो व्हाट इज यूएसपी? यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन। व्हाट इज यूएसपी ऑफ इंडिया? टेक्नोलॉजी? No. Fashion? No. What is the USP of India? Why foreigners come to India? To learn our culture of spirituality. That's our USP. Aur puri duniya mein everyone is proud of this USP. Like China ki USP kya hai? Technology. Manufacturing. Japan ki hai? Technology. France ki hai? Perfumes. USA ki hai? Baseball. Every country is proud of their USP. Only one country is not proud of their speciality. Which country is that? Which country is that? Yes. ये दुनिया एक दुल्हन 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 के माथे की बिंदिया, ये मेरा India. Only India is not proud of their speciality. Our speciality is spirituality. Is to nourish the self, discovering the self, nourishing the self, uplifting the self. That is the speciality of India. But we do not take pride in our speciality. And that's a tragedy. You know, 60s or 70s mein, foreigners se itne log aaya karte the India mein to learn spirituality. They would come to Rishikesh and Haridwar. But now they do not come. Do you know why? Kehte hain, are Indians, unka haal to humare se hi bura hai. Yeah. Now they do not come. और इंडियंस का हाल क्या है? इंडियंस बिकॉज यू नो यू वांट टू बी कूल, ये यो मैन यो ये यो ये आज इंडियंस ही कर रहे हैं। तुम कितना यो यो कर लो बेटा, तुम अमेरिकन कभी नहीं बन सकते। वट एवर इंडियंस में डू, बाल ब्लीच करा लिए, यू नो लाल बाल, पीले बाल, हरे बाल, और टूटी फूटी अंग्रेजी बोली, यू नो वट आई वॉन्ट टू से दैट आई वॉन्ट टू डू समथिंग इन लाइफ। तुम टूटी फूटी बिना ग्रामर की अंग्रेजी बोलो, फटी हुई जीन्स पहन लो, और हम कहें नो नाउ वी हैव बिकम अमेरिकन्स। हम इंडियंस कुछ कर ले, वी कैन नेवर एवर बिकम अमेरिकन्स और यूरोपियंस। वी कैन नॉट, वी कैन नॉट। इंडियंस हम रहे नहीं,
अमेरिकन्स हम बन नहीं सकते, तो हम बीच में अटक गए। उसको बोलते हैं धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का। एंड दैट्स द कंडीशन ऑफ इंडियंस नाउडेज। हमारा यूएसपी स्पिरिचुअलिटी। नो कम ऑन, स्पिरिचुअलिटी दैट्स सो बैकवर्ड बाबा। वी आर 21st century पीपल। क्या हम ये सब करेंगे? भगवान जी के सब मंदिर में जाना, उनको बोला ओ जे हो प्लीज गिव अस अ ब्रेक यू नो। अब ये करके हमने अपना स्पिरिचुअल कल्चर तो छोड़ दिया। बट वन थिंग आई वुड मस्ट अप्रिशिएट अबाउट उड़ीसा, इन एंटायर इंडिया द मोस्ट स्पिरिचुअल स्टेट इज उड़ीसा। And all glories to Lord Jagannath. He has influenced entire Orissa. So Orissa is really is such an amazing state. All across India, I would say some second, third state can also become spiritual state someday. But Orissa is a state which is right from very beginning is a spiritual state. People are genuinely pious. So you are very lucky that you have a college in Orissa and that too in the capital. Wow, that's so nice. And Bhubaneswar is also a holy place, right? All of you know Bhubaneswar is a holy place. All of you are getting the benefit of Dham Nivas because of Bhubaneswar. It's a holy place. And also you're getting educated in such a wonderful prestigious university like Century University. So double Kripa Bonanza. Wow. So hats off, one more clapping just on your good fortune. So I would request you that take full advantage of this blessing which has been bestowed upon you by Lord Jagannath, Lord Shri Krishna. And this is the Kartik month. Thank you very much for inviting us. I'll stop here and take few questions. If anybody has any question, you can raise your hand and ask questions. So we should have one more cordless mic so that it can be circulated among the students. Agar koi upar wala koi hai jo sawal puchna chahta hai, so you can come down. Kyunki hum mic to upar thank nahi payenge. So then you can come down. Okay. Okay, you can raise your hand and ask the question. Okay, yes. Okay, there is a girl. Yes. Okay, tell me your name and then your question. Yes. Hare Krishna Guruji. I'm Priyanka Bahalia. I'm from engineering itself. Okay. तो गुरु such an honor कि आपसे बात करने का मौका मिल रहा है. Thank you. तो मेरा सवाल ये था, आपका podcast हुआ था Beer Biceps के साथ. Yes, yes, yes. तो उन्होंने आपसे एक सवाल किया था कि as you said, God is the creator. तो जितने भी evil चीज़ें हो रही हैं दुनिया में, तो आपने आंसर दिया था कि जहाँ पे गॉड नहीं होते वहाँ पे इविल चीज़ें होती हैं। yes. लेकिन हम ये बचपन से जानते हैं गॉड इज एवरीवेयर। यस। सो हाउ कैन यू से जहाँ पे गॉड नहीं होते? एक्चुअली गॉड इज एवरीवेयर, बट वेयर वी आर नॉट गिविंग अटेंशन टू गॉड देन इविल टेक्स अ प्रायोरिटी। अदर गॉड इज एवरीवेयर, इवन इविल इज कमिंग फ्रॉम गॉड। सो दिस इज ऑल प्लान्ड बाय गॉड? नो, इट इज प्लान्ड बाय गॉड बट चोज़न बाय अस। Sir, a follow-up question. Okay. So, how do you choose this lifestyle? Like, what is the real meaning of success without the materialistic world to you? For me, definition of success is that if people around you are happy with you, you are successful. Thank you so much, sir. There are people who are very successful in terms of money, ambition, career, but unke aaspaas wale log bahut dukhi hote hain. Matlab keede pade tere ko teri. So that person is not really successful. If you are happy and people around you are happy because of you, you are successful. So that means you can be successful even now. Not that you are to become someday chairman, president, vice president, board of directors, CEO, CFO, then that's success. No. If you are genuinely happy and people around you are happy because of you, you are already successful. ठीक है जी। And how can we be happy then? We become happy when we are in connection to God. Just like the spark is near the fire, it illuminates. When the spark goes away from fire, it extinguishes.
So more we are near the Lord, we are happy. More we are away from God, we would be unhappy. ठीक है जी, ओके अगला सवाल, यस। हरे कृष्ण प्रभु जी। हाँ जी हरे कृष्ण जी, कहाँ पर है? हाँ ये ओके देयर शी इज। प्रभु जी, क्या हम ओनियन गार्लिक खा के हम तुलसी माला डाल सकते हैं क्या? अच्छा, क्या हम ओनियन गार्लिक खा करके तुलसी की कंठी माला, राइट? हाँ पहन सकते हैं, प्रोवाइडेड आप एक कसम खाएं कि 2 महीने बाद छोड़ दूंगी। अच्छा, खाना छोड़ दूंगी? हाँ हाँ ठीक है, आई विल ट्राई। अरे क्या बात है, ऑल द बेस्ट, थैंक यू। देखो वैसे बताऊँ, ओनियन गार्लिक डाल करके हम अन्याय करते हैं अपने साथ, क्योंकि खाने के अंदर क्या होता है, ये लोग दो गुंडे हैं, चंगू मंगू, प्याज लहसुन, अरे सब्जी में सिर्फ अपुन का स्वाद चलेगा, हे क्या मटर, अरे गोभी, अरे आलू रे, हे पालक, स्वाद किसी का नहीं चलेगा, स्वाद किसका? चंगू मंगू बोले तो प्याज लहसुन। तो अगर आप चाहते हो आपको पालक में पालक वाला स्वाद मिले, आलू में आलू वाला स्वाद मिले, गोभी में गोभी वाला स्वाद मिले, सो वी शुड नॉट पुट अनियन गार्लिक। हू हैज टेकन प्रसादम इन इस्कॉन टेम्पल एवर? इज इट डिलीशियस और नॉट? यस, इट इज विदाउट अनियन गार्लिक, राइट? बट इन केस अगर मान लो आप ऐसी सिचुएशन में, जैसे आपका मैस हो गया, अब आपके मैस में अगर मान लो अनियन गार्लिक मिलता है, सो फिलहाल आप ले लो, भगवान का नाम ले करके ले लो कि एक बार जब मैस से हम बाहर जाएंगे, देन वी विल बी विदाउट अनियन गार्लिक। ठीक है जी, ओके ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन, यस। हाँ जी, हरे कृष्णा गुरु जी। हरे कृष्णा। हाउ विल यू डिफाइन अ गुड मैन? हाउ विल वी डिफाइन अ गुड मैन? द वन हु इज वेरी गुड लुकिंग? नो, गुड लुकिंग हम हो चाहे ना हो, बट इन केस समबडीज हार्ट इज ब्यूटिफुल, दैट्स अ गुड मैन। इफ समबडीज हार्ट इज ब्यूटिफुल, दैट्स अ गुड वुमन। अल्टीमेटली वट इज इम्पॉर्टेंट इज वट इज इन साइड। जलेबी सीधी होती है, टेढ़ी मेढ़ी होती है? हाँ, किसने बोला सीधी? किसने बोला सीधी? यहाँ वाला स्टेज बुला दे रहा उसको। जलेबी का कोई साइज होता है? अजीब वगरीब सा साइज होता है, राइट? पर जलेबी टेस्टी होती कि नहीं होती? क्योंकि उसके अंदर जो रस होता है वह टेस्टी होता है, राइट? तो हम भी थाए टेढ़े मेढ़े हों, लेकिन अगर हमारा दिल अच्छा है, दैट मीन्स वी कैरी द स्वीटनेस इन आर हार्ट और वैल्यूज, वी आर लाइक जलेबी। So external shape doesn't matter. What matters is what is inside. And inside we have values. Inside we have desires. Inside we have the attitude. If you have that, you are a good man, you are a good woman. As simple as that. And how do we get those values? By bhakti we get values. Theek hai ji? Okay, yes, next question. राधे कृष्ण गुरु जी। माई सेल्फ सुश्री फ्रॉम MSc CMB। हमारे सक्सेस होने का पहला स्टेप्स क्या होना चाहिए? सक्सेस का? हाँ, सक्सेस का पहला स्टेप। ओके, मैं एक सवाल पूछता हूँ, चैरिटी बिगिंस एट होम, राइट और रॉन्ग? राइट। कौन बोलता राइट? चैरिटी बिगिंस एट होम, रॉन्ग? चैरिटी बिगिंस एट सेल्फ, देन एट होम। सो सक्सेसफुल, जो सक्सेस है उसकी शुरुआत कैसे होती है? फर्स्ट बाय नरिशिंग द सेल्फ। सक्सेस एक्सटर्नली इज एक्सटर्नल, फर्स्ट इट हैज़ टू बी इंटरनल। ओके, दैट मीन्स आर यू सेटिस्फाइड, आर यू हैप्पी, आर यू लर्निंग, आर यू ग्रोइंग? फर्स्ट आस्क योर सेल्फ। वी शुड नॉट जस्ट गो थ्रू लाइफ, वी शुड ग्रो थ्रू लाइफ। व्हाट इज दैट? वी शुड नॉट जस्ट गो थ्रू लाइफ, वी शुड ग्रो through life. That's the beginning of success. ठीक है जी, उसके लिए you should carry right attitude, and right attitude comes from right संगति. अच्छी संगति से अच्छा attitude आता है. All right? Okay, next question. प्रणाम सर। प्रणाम जी, कहाँ से हुई आकाशवाणी है? Okay, there you are, yes. Sir, I am Biswajit Das and I am studying BTech in CAC. ओके सर, मेरा सवाल ये था कि सब बोलते हैं कि भगवान ने हमें यहाँ पे भेजा है, तो हमें क्यों भेजा है यहाँ पे? ताकि आप सेंचुरियन पढ़ाई अच्छे से करो। इधर ओके, पढ़ाई कर रहे हो ना अच्छे से सर? लेकिन भगवान मतलब दुनिया में क्यों भेजा ना, दुनिया में क्यों भेजा? यस सर, गाना भी है ना, दुनिया बनाने वाले
क्या तेरे मन में समाई, काहे को दुनिया बनाई, राइट? भगवान ने दुनिया क्यों बनाई, क्यों भेज दिया हमको यहाँ पर, राइट? जैसे अगर कोई व्यक्ति शादी करता है, somebody gets married, तो उससे अगर पूछे भाई आप शादी क्यों कर रहे हो, कहते वेल मेरे बच्चे होंगे, मेरे बच्चे मुझसे प्यार करेंगे, मैं अपने बच्चों से प्यार करूँगा, मेरी वाइफ मेरे से प्यार करेगी, मेरी और मैं अपनी वाइफ से प्यार करूँगा। इसलिए करते लोग शादी, इसलिए करते हैं, राइट? अपनी फैमिली बनाते हैं। दिस डिज़ायर ओरिजिनली कम्स फ्रॉम गॉड। भगवान ने हम सबको क्यों बनाया? द पर्पस वॉज लव। द पर्पस इज लव। लव, लव मीन्स आई लव यू, यू लव मी, दैट वॉज द पर्पस ही मेड अस। अब लव के साथ एक ट्विस्ट है, लव के साथ ट्विस्ट ये है, लव हैज टू हैव चॉइस। व्हाट इज दैट चॉइस? चॉइस। अगर चॉइस नहीं होगी तो प्यार नहीं हो सकता ना। जैसे मैं बंदूक लूँ, एक लड़की कनपट्टी पर रखूँ, ए आई लव यू बोल, आई लव यू बोल, तो लड़की बोल गया जा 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 बस एक लड़का है और एक लड़की है, और लड़का बड़ा थुम्बा सा है, उसके दांत बाहर आए हुए हैं, और लड़की को बोले प्यार करता हूँ, शादी कर लो मेरे साथ। अब लड़की सोचे टापू पे और तो कोई है नहीं, कहती है आई लव यू टू, शादी कर लेते हैं। ये प्यार है कि मजबूरी है? मजबूरी है। मजबूरी। व्हेन देयर इज नो चॉइस देन देयर कैन नॉट बी लव। In case you want to have love, love means there has to be choice. What's the choice? Choice is I love you or I leave you. What's that? I love you or I leave you. So agar Bhagwan ne humko banaya, if he say God, I love you, that's very good. But if I say God, I leave you, are dikkat ho jayega bhai. To isko hum flow chart banate hain iska. Love, लव के लिए चॉइस होनी चाहिए। चॉइस का यूज़ भी होता है, चॉइस का मिसयूज़ भी होता है। यूज़ हुआ तो गॉड आई लव यू, मिसयूज़ हुआ तो गॉड आई लीव यू। आई लव यू तो बहुत अच्छी बात है, आई लीव यू हो गया तो गड़बड़ हो जाएगी भाई। ओह, देयर शुड बी अ मैकेनिज्म टू कन्वर्ट आई लीव यू टू आई लव यू, देन दिस इज़ परफेक्ट। हाँ, लव तो चॉइस होनी चाहिए, चॉइस का यूज़ भी हो सकता है, मिसयूज़ हो सकता है। यूज़ हुआ तो अच्छी बात, मिसयूज़ हुआ तो यहाँ से इसको हम आई लव यू में कर लेंगे। हाँ, ये परफेक्ट हो गया। दिस इज सो हाउ टू कन्वर्ट आई लीव यू गॉड टू आई लव यू गॉड। उसके लिए है दुनिया। दिस प्लेस, दिस वर्ल्ड इज देयर टू रिपेयर आवर चॉइसेस। फ्रॉम गॉड आई लीव यू टू गॉड आई लव यू, आई लव यू। यस। सो दुनिया बनाने वाले क्या तेरे मन में समाई, काहे को दुनिया बनाई? भगवान ने दुनिया इसलिए बनाई टू रिपेयर आवर चॉइसेस। फ्रॉम गॉड आई लीव यू टू गॉड आई लव यू। ओके, यस, अगला सवाल। यस, हरे कृष्णा गुरुजी। हरे कृष्णा। सो माय क्वेश्चन इज, इफ समवन इज एन एथिस्ट, सो हाउ ही कैन, ही और शी कैन एंड अप इन द स्पिरिचुअल पाथ? Okay, how to convince an atheist? Yeah. That God exists? Yeah. Actually, existence of atheist is also a proof that there is God. They say, what? How come? The existence of atheist is a proof. Yes, it's a proof. Until and unless God exists, how can there be somebody who disbelieves in his existence? Getting a point? Because God exists, so there are class of people who say, hum nahi mante. हम नहीं मानते, क्योंकि वो है तभी तो नहीं मानते। अगर वो नहीं होते तो इनका नहीं मानना भी नहीं होता। कर दो लॉजिक। यस, नाउ सिंपल थिंग, उनको बोलना ये मोनालिसा की पेंटिंग किसने बनाई थी? किसने बनाई थी जी? लियोनार्डो डा विंची। हु मेड द पेंटिंग ऑफ मोनालिसा? ये स्वर्गवास ऊपर के देवी देवता लोग। लियोनार्डो द विंची, राइट? इट्स अ टू डायमेंशनल पेंटिंग। तो पेंटिंग होती है, पेंटर होता कि नहीं होता? होता है। अगर वॉच है तो किसने बनाया है इसको? अगर बिल्डिंग है तो किसने कंस्ट्रक्ट किया है इसको? अगर एफिल टावर है तो किसने इरेक्ट किया उसको, राइट? वेन एवर देर इज क्रिएशन, देर हैज टू बी क्रिएटर। आस्क हिम, इफ देर इज नो गॉड,
then how come this creation come into being? तो क्या बोलेगा? बोलेगा, well, it was big bang. Big bang, boom. उससे दुनिया बन गई. अच्छा, अगर हम ये बोलें कि ना ये मैरियन वेबस्टर्स डिक्शनरी कैसे बनाई? क्या हमने कुछ नहीं, हमने थोड़े कागज डाले, थोड़ी इंक डाली, बम फोड़ा, तुम, और हमारे हाथ में आ गई मैरियन वेबस्टर्स अनएब्रिज्ड एडिशन डिक्शनरी. ऐसा हो सकता है? नहीं. अगर बोले ये सेंचुरियन यूनिवर्सिटी बहुत अच्छा बनाया है आपने, ये कैसे बनाई ये बिल्डिंग? वेरी सिंपल, हमने कुछ ईंटें रखी थी, थोड़ा सीमेंट की बोरियां डाली, नीचे डायनामाइट लगाया, तुम, और बन गया. मेक सेंस? मेक सेंस? डजंट मेक सेंस एट ऑल. व्हेनेवर देयर इज अ कंस्ट्रक्शन, देयर हैज टू बी समवन हु हैज डन द कंस्ट्रक्शन. आफ्टर एक्सप्लोजन कैन देयर बी कंस्ट्रक्शन? नहीं, नहीं हो सकती. जैसे दीपावली में क्या होता है, दीपावली में क्या करता था, मैं छोटा था, मैं अपनी माँ से बोलता था कि मुझको ना कुछ पतीला वगैरह दे दो, जो कि वो इस्तेमाल नहीं करती हैं अब. उसको पतीले के नीचे डालते थे हम हाइड्रोजन बम, होता है ना सुतली वाला बम, उस पर पतीला रखा, फिर उस पर खड़े हो गए, तुम, ऐसे कर देते हैं, फिर से सुतली बम लगाएंगे, उसमें आग लगाएंगे, उसे पतीला रखा, पतले पतले खड़े हो गए, तुम. कुछ समय बाद पतीला गया बर्बाद. क्यों? आफ्टर एक्सप्लोजन कंस्ट्रक्शन नहीं होती, क्या होता है? डिस्ट्रक्शन. सो बिग बैंग थ्योरी इज इलॉजिकल थ्योरी, एब्सोल्युटली. बिग बैंग थ्योरी कैनॉट एक्सप्लेन अबाउट माइंड. कैन देर बी माइंड बाई एक्सप्लोजन? तुम, हमको मन मिल गया. ईगो, कैन ईगो कम बाय? ईगो होती नहीं होती? क्यों नहीं होती? कुछ लोग पूरे ईगो से बने हैं. गुड मॉर्निंग क्यों नहीं बोला मुझे? ईगो. ईगो कैसे आई? बम फूट के, तुम, ईगो, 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 ऐसे. डजंट मेक सेंस, राइट? इस तरह से कितनी ही चीजें हैं, माइंड, इंटेलिजेंस, ईगो, सो मेनी थिंग्स, इमोशंस, फीलिंग्स, ये बम फट के आएंगे. नाउ तो एथियस्ट को बोलो, व्हेन देयर इज क्रिएशन देयर हैज टू बी क्रिएटर. ऑल्दो वी कैन नॉट सी द क्रिएटर, दैट्स अनदर थिंग, बट क्रिएटर हैज टू बी देयर. उसके बाद भी ज्यादा बकवासबाजी करें, उसको मेरे पास भेजना उसको, फिर मैं उसको और साइंस खिलाऊंगा, उसको और साइंस पिलाऊंगा. उसको साइंस में अगर हम गहराई में जाएंगे, वी विल बी कन्विंस्ड दैट देयर इज गॉड. यू विल बी कन्विंस्ड. इफ समबडी स्टडीज मैंगो, यू विल बी कन्विंस्ड दैट देयर इज गॉड. मैंगो इज सो टेस्टी. मैंगो के अंदर सीड भी है. सीड को जमीन में डालो, थोड़ा पानी डालो, थोड़ा धूप दो, उसे पेड़ निकल के आता है. सो मेनी मैंगोज. मैंगो अगेन हैविंग अ सीड, इट्स अ सेल्फ रेप्लिकेटिंग स्ट्रक्चर. वाओ. Can a scientist make a mango in the most sophisticated laboratory? They cannot do that. They cannot. Mango is a masterpiece. Coconut. Coconut kahan hota hai? Samudra ke kinare. Samudra ka pani namkeen. Aur coconut ka pani meetha. Hey, ye namak kisne nikala? Aur chini kisme ghulai isne? Kisne kiya bhai? Kaun hai ye? हमारी बॉडी, इट्स अ मास्टरपीस. हमारी बॉडी में रेस्पिरेटरी सिस्टम भी है, आर्टीरियल सिस्टम भी है, वीनल सिस्टम भी है, इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम भी है, नर्वस सिस्टम भी है, एवरीथिंग फंक्शनिंग सो नाइसली. ये मास्टरपीस किसने बनाया? उस एथियस से पूछना, तेरे पिताजी ने बनाया है. सो इवन दिस बॉडी इज अ मास्टरपीस. हु मेड दिस मास्टरपीस? देयर हैज टू बी नॉट बिग बैंग, इट हैज टू बी बिग ब्रेन ऑफ गॉड हु डिड दिस मास्टरपीस. ठीक है जी. थैंक यू. राधे राधे प्रभु. हाँ जी, हरे कृष्णा, बताइए. माय नेम इज राहुल मिस्त्री. मेरा क्वेश्चन है कि हम अपने डेली लाइफ में सात्विक लाइफ को कैसे इंक्लूड करें, मतलब इस कलयुग में कैसे उसको भी अपनाएं. किसको अपनाना है आपको? सात्विक लाइफ को. सात्विक लाइफ को? यस सर. तो सात्विक खाइए, सात्विक रूटीन रखिए, सात्विक संगति रखिए, तो आपका लाइफस्टाइल कैसा हो जाएगा? सात्विक. सात्विक. हमारी बॉडी में यूएसबी पोर्ट्स हैं. देयर आर 9 यूएसबी पोर्ट्स. यूएसबी पोर्ट में जो सा यूएसबी लगाएंगे, डेटा वही आ जाएगा. ये 9 यूएसबी पोर्ट्स बॉडी में. हाँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 नीचे के दो, 8, 9. नीचे के दो तो एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स हैं, राइट? लेकिन ऊपर है इनपुट डेटा. अगर इनपुट डेटा का सात्विक रखेंगे तो मन में क्या आएगा? सत्वगुण.
अगर रजोगुन रखेंगे तो रजोगुन, ये यूएसबी पोर्ट्स हैं 1 2 3 4 5 6 7 राइट, और सात्विक खाते हैं तो नीचे भी सत्व सत्व नहीं होगा, आप मसालेदार खाते हैं, मीट वीट खाते हैं, हाँ तो यहां पर यहां क्या आएगा फिर, कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी, राइट? व्हाई? बिकॉज यू टेकिंग रजोगुन. सो ऑन दीज यूएसबी पोर्ट्स दैट मीन आप सात्विक देखते हैं, सात्विक सूंघते हैं, सात्विक सुनते हैं, सात्विक छूते हैं, तो आपके अंदर क्या आ जाएगा, सत्वगुण, राइट? तो इसीलिए दीज आर द यूएसबी पोर्ट्स इनपुट डेटा सात्विक. एंड बेस्ट इज दैट व्हेन वी डू डिवोशन टू गॉड, तो ये तो सत्वगुण से भी ऊपर है, दिस इवन ग्रेटर देन सत्व. सो यू बिकम अल्ट्रा सात्विक बाय डूइंग डिवोशन टू गॉड. ठीक है जी, अगला सवाल. यस, हरे कृष्ण गुरु जी. हाँ जी, हरे कृष्ण. दो सवाल थे कि आपने जैसे रणवीर सर के पॉडकास्ट में मेंशन किया था जी टाइम के बारे में, यस, तो सर आप थोड़ा उसे उस टॉपिक को इलैबोरेट कर सकते हैं क्या? और सर दूसरा क्वेश्चन ये था कि सर मतलब हम अपने लाइफस्टाइल में, हम चाहे स्टूडेंट्स हो या फिर और थोड़े बड़े हो जाए या फिर जब भी, सर इस एज में सर ऑब्वियसली ये सबको पता है कि हम अपोजिट जेंडर के तरफ कुछ फील करते हैं. सो सर अल्टीमेटली जब हम एक स्टेज में लाइफ में पहुंच जाते हैं तो सर हम एक पार्टनर को चूज करते हैं सर. यस. सो सर भगवद गीता के रेस्पेक्ट में एक पार्टनर का इम्पोर्टेंस एक इंडिविजुअल में क्या है? ओके, सो भगवद गीता के अनुसार हाउ टू चूज अ पार्टनर. सो एज आई मेंशन दैट मोर इम्पोर्टेंट देन द बॉडी आर फीलिंग्स एंड इमोशंस. पर ज़्यादातर लड़के क्या ढूंढते हैं लड़की में, लड़की लड़के में क्या दिखती है, अच्छी हो लड़की यार, शी शुड बी ग्लैमरस, एकदम टिप टॉप होनी चाहिए, एकदम ऐसे चमक चमक चले वो, हाँ मम्मी मेरी शादी करा दो ऐसे, बड़ी प्यारी लड़की है. हाँ, और लड़की भी दिखती है, लड़के के अंदर जो सिक्स पैक वाला, ब्रॉड चेस्ट, सिक्स पैक, बाइसेप्स, ट्राइसेप्स, अलेक्जेंडर चीक्स, वाओ यार ही इज सो हैंडसम मैन. So usually we go by external appearances to choose a partner, right? Lekin external appearances for some time, thoda ghume phire, that's a good sign. Baad are agar hardware acha hai lekin software kharab hai, aapka computer kaam karta hai? Nahi karta. Life partner bhi kaam nahi karta. Kehta hardware bada acha hai iska, bahut sundar hardware hai, RAM bhi achhi hai iske andar, ROM bhi achhi hai iske andar, lekin operating system corrupt hai, बहुत दिक्कत जाएगी भाई. सो इन चूजिंग द लाइफ पार्टनर इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी शुड गो बाय वैल्यूज. उसका दिल कितना अच्छा है, उसका मन कितना अच्छा है, उसके विचार कितने अच्छे हैं, वो देखना चाहिए, बजाय कि हम एक्सटर्नल अपीयरेंस, किसकी स्किन ज्यादा अच्छी है यार, नाइस स्किन, वाओ, फ्रेंच बियर्ड, ये सब देखोगे तो बेटा यार. हाँ, पहले गाना आया था ना, दिल को देखो चेहरा ना देखो, चेहरों ने लाखों को लूटा, दिल सच्चा चेहरा. अच्छा गाना वाना सुना नहीं आप लोगों ने? भाई संत लोग हो भैया आप लोग. दिल सच्चा चेहरा झुट्टा. यस, तो इसीलिए वी शुड गो बाय द वैल्यूज, द ब्यूटी ऑफ द हार्ट, द ब्यूटी ऑफ कॉन्शियसनेस, दैट्स इंपॉर्टेंट. Even somebody is very bulky, वो मोटा भी हो ना अगर, लेकिन वो दिल का अच्छा है, you will be happy with that person. On the other hand, somebody is very handsome, hunky, beautiful, gorgeous, लेकिन मन खराब है, एक महीने के बाद लाइफ हम तन के साथ कम बिताते हैं, मन के साथ बिताते हैं असल में किसी के. सो इसलिए सी द मन, द माइंड, वन द वन हु इज हैविंग ब्यूटिफुल माइंड, दैट्स इंपॉर्टेंट, एंड मेक गॉड अ सेंटर ऑफ रिलेशनशिप. That's the thing. ठीक है जी, अगला सवाल. Yes. हरे कृष्ण गुरु जी. हाँ जी. Yes. Where are you? Sir. Okay, there you are. Yes. My question is that how to define spiritual and wise person? How to define a spiritual and wise person? See, सवाल आपको पूछना चाहिए how to define a spiritual person, because spiritual person is automatically wise. Wise person जो वाकई में वाइज होगा वुड बी नेचुरली स्पिरिचुअल, एंड स्पिरिचुअल पर्सन इज नेचुरली वाइज बिकॉज ही नोज दैट आई एम टू टेक केयर ऑफ द सोल एज वेल. एंड स्पिरिचुअलिटी मीन्स
द वन हु इज एडिक्टेड टू गॉड, दैट्स स्पिरिचुअल. और जो जिसकी एडिक्शन होगी विद गॉड, ही वुड नेचुरली हैव वैल्यूज, ही वुड हैव कंपैशन, लव फॉर एवरीवन, नेचुरली. जस्ट लाइक वी, व्हेन वी कम टू एनी यूनिवर्सिटी, वी डोंट टेक एनी मनी. हमने आपकी सेंचुरी यूनिवर्सिटी से एक पैसा नहीं लिया. वी आर हेयर टू जस्ट सर्व ऑल ऑफ यू, दैट्स इट. Why? Because we love you, right? I came to serve my so many brothers and sisters here. All of you are like that to me. So no monetary gain from an institution, but just out of love for each other, we come and serve the society. So jitne aap spiritual hote jaate ho, more you have love, compassion, concern, empathy for everyone. Actually, so is tarah se we see a spiritual person who is naturally wise, and he connects and he serves. That's the way a person is. ठीक है जी, ओके. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. यस, हाँ जी, हाँ जी, बोलिए. जय जगन्नाथ गुरु जी. हरे कृष्ण. अभी आपने एक क्रिएटर के बारे में पूछा था. तो कोई अगर कुछ भी क्रिएशन कर रहा है तो देयर इज अ क्रिएटर. यस. तो उसके लिए हो सकता है वो भगवान है. यस. तो मुझे क्रिएट करने वाले मेरे माँ बाप है. अगर इफ आई हैव माई फादर एंड मदर विथ मी, देन व्हाई डू आई नीड गॉड. ओके, दैट्स वेरी गुड. भाई हमको, मेरे को किसने पैदा किया? माता पिता ने, right? But you see, actually mother and father, they are only instruments. ye system maa ke andar kisne install kiya that she can give birth to a child? That egg is there in the uterus, that's there. uska wo badhega dheere dheere karke, ang develop honge, haath aayenge, paav aayenge, aankhein aayengi. The development is not in the control of woman. She is just giving an apparatus for the child to grow. अच्छा, सीमन जो होता है उसमें सोल, वो भी इंसान के हाथ में नहीं होती. फादर इज एन इंस्ट्रूमेंट टू पुट द सीड इन द वूम्ब, एंड मदर इज एन इंस्ट्रूमेंट टू गिव डेवलपमेंट टू दैट पर्टिकुलर ऑफस्प्रिंग. दे आर ओनली इंस्ट्रूमेंट्स, एंड दैट्स व्हाई दैट सिस्टम इज इंस्टॉल्ड बाय गॉड. जैसे बॉडी में सेल्स की ग्रोथ कैसे होती है? माइटोसिस. एंड व्हेनेवर देयर इज बर्थ ऑफ अ चाइल्ड, देयर इज मियोसिस. अरे बायोलॉजी में पढ़ा होगा, राइट? पर माइटोसिस, मियोसिस माता पिता ने बनाया? नहीं. किसने बनाया? भगवान ने बनाया. सो इट इज अगेन अंडर द कंट्रोल ऑफ गॉड टू गिव बर्थ टू अ चाइल्ड इन अ सर्टन फैमिली थ्रू सर्टन पेरेंट्स. सो अल्टीमेट क्रिएटर इज गॉड, सेकेंडरी क्रिएटर पेरेंट्स. जैसे हमने देखा पॉटर को, हैव यू सीन पॉटर? कुम्हार. कुम्हार बनाता है मटका, और व्हील घूम रहा होता है, उस पर मटकी बनती है. तो मटका कौन बना रहा है? व्हील और कुम्हार. अरे क्या हो गया भैया, आप बड़ी गहरी सोच में पड़ गए. तो कुम्हार बना, जब मटकी बनती है, व्हील घूम रहा होता है, राइट, उस पर कुम्हार बनाता है. ऑल दो व्हील इज ऑल्सो एन इंस्ट्रूमेंट, जो घुमाता भी कौन है? कुम्हार. तो करने वाला एक्चुअली कौन है? कुम्हार. But wheel is also a kind of an instrument in the hand of Kumhar. So parents are like the wheel, where the stomach, sorry, the, where the pot is comes into being. But actually Kumhar, that means the Supreme Lord, he is the one who is letting everything happen. So not just this, everything, even the food which we eat. हम खाना खाते हैं, पेट में गैस्ट्रिक जूस कौन निकालता है? हम निकालते हैं. खाना खाया, let me release gastric juice. Now pancreatic juice. उसके बाद bile juice. Now large intestine. Now small intestine. अब मैं इसको कल सुबह निकालूंगा. Do we do that? It is not in our control. Who is doing this? खाना जाएगा, gastric juice निकलना, pancreatic juice, bile juice, large intestines, nutrients को absorb करना, small intestine, stool formation बाहर आना, is not in our control. Who is taking care of this control? The Lord. तो चाहे बच्चे का जन्म हो या खाना खाना हो, everything is under the control of Lord Jagannath. Thank you. हरे कृष्ण गुरुजी. Okay, yes, हाँ जी, हाँ जी, yes, there you are. सर मेरा नाम राजकुमार है. हाँ जी. और मैं फोर्थ ईयर बीटेक का हूँ.
ओके सर, सबको पता है कि फोर्थ ईयर में जॉब प्रेशर रहता है, सब लोग जॉब के पीछे भागते हैं, पर आपने वही जॉब छोड़ के कुछ दूसरा प्रोफेशन चूज किया है, तो उसमें बहुत सारा चीज जो सोसाइटी का प्रॉब्लम्स आता है, फैमिली प्रेशर्स आता है, तो उसको आपने कैसे टैकल किया? मैंने बोला आई एम इन डेमोक्रेसी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, माय एक्सप्रेशन इज टू रिजाइन, आई टुक वीआरएस बिकॉज आई वांट टू लव माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स इन ओरिसा, दैट्स व्हाई. नहीं तो इफ आई वुड हैव कंटिन्यूड इन माय जॉब व्हेन आई वाज वर्किंग, आई रिटायर्ड एज प्रोजेक्ट मैनेजर, मैं प्रोजेक्ट मैनेजर के तौर पे कंटिन्यू करता, वुड आई हैव बीन हियर इन सेंचुरियन? नो, मैं घर गृहस्थी वाला होता, मेरी बीवी होती, मेरे बच्चे होते, मेरी बीवी बोलती कहाँ जा रहे हो तुम, सेंचुरियन घर कौन संभालेगा, कहता ठीक है भगवान तुम यहाँ नहीं आ पाते, राइट? बट आई एम नाउ फ्रीली मूविंग ऑल अक्रॉस बट वेर एवर आई गेट इन्विटेशन फ्रॉम. वाई? बिकॉज आई जस्ट वॉन्टेड टू हैव माई बिग फैमिली. आई वॉज नॉट सेटिस्फाइड विथ फाइव मेंबर फैमिली, मैं, मेरी बीवी और मेरे तीन बच्चे, पाँच लोगों की फैमिली, पाँच. नो, टुडे होल वर्ल्ड इज माई फैमिली, यू आर माई फैमिली. ओके, यस, अगला सवाल. यस, हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. यस, मैं पूछना चाहती हूँ कि आजकल बहुत सारा मोटिवेशनल वीडियोज आए हैं, हम लोग देखते भी है, एंड वी गॉट मोटिवेटेड, बट वो मोटिवेशन हम लोग का लास्ट लॉन्ग नहीं होता. जैसे माचिस को हम जलाते हैं, एक बार में बहुत ज़्यादा आग निकलता है, बट उसके बाद धीरे धीरे कम होते हुए लाइक बुझ जाते हैं. हम लोग के अंदर भी सेम चीज़ होता है. हाउ टू बी मोटिवेटेड एवरी डे? ओके, हाउ टू गेट रेगुलर डोज ऑफ मोटिवेशन, राइट? सर, माई नेक्स्ट क्वेश्चन इज, एज वी आर इन फोर्थ ईयर एंड आवर प्लेसमेंट्स getting us mental traumas and we are lots of failures. How to get rid of that? Okay, so sabse pehle motivation and taking care of the failures in fourth year. Aapke do sawal, right? Yes sir. First is regular motivation. Bhala kaise aayegi ye? Jaise daru peene wale log hote hain na, daru jo peete hain, pata daru kyun peete rehte hain? Even though kadvi hoti hai daru, phir bhi daru kyun peete hain? Sangati mein peete hain. Khoob jamega rang जब मिल बैठेंगे दो यार, आप, मैं और बैक पाइपर. संगति में दारू पीते हैं, बाद में किडनी खराब करते हैं अलग ही, पर संगति में पीते हैं. नशा कैसे चढ़ता है? संगति में. उस तरह से भक्ति का नशा, स्पिरिचुअलिटी का नशा, ये भी कैसे चढ़ेगा? संगति में, राइट? सो इन केस यू नीड रेगुलर डोज ऑफ मोटिवेशन, यू शुड कम टू लोकल इस्कॉन टेम्पल. देयर आर सो मेनी साधुस हियर, यू कैन मीट द डिवोटीज एंड टेक रेगुलर डोज ऑफ मोटिवेशन. दूसरा सवाल क्या था आपका? फोर्थ ईयर में आप हैं और फिर उसके बाद जॉब मिलेगी नहीं मिलेगी, तो फेलियर का डर रहता है, राइट? अगर कहीं नहीं हुआ तो, आई एम टेलिंग यू, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है स्टूडेंट के लिए वो है कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी. व्हाट इज दैट? कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी. इवन अच्छा इंस्टीट्यूट हो, जस्ट लाइक सेंचुरियन, और मे बी इट इज छोला कुलचा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, आपने वहाँ से पास किया, या छोला भटूरा इंस्टीट्यूट, या डालमा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, बट अगर आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है, यू विल गेट प्लेस्ड बिकॉज यू आर कॉन्सेप्चुअली क्लियर. अगर आप किसी बहुत ही बढ़िया इंस्टीट्यूट से अगर करते हैं ना, तो आपको हो सकता है इंटरव्यूज के ज़्यादा चांसेस मिले, पर आपके कॉन्सेप्ट से क्लियर नहीं है, सारे इंटरव्यू में फेल. क्या आता है आपको? सर अब सर सी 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 प्लस प्लस आता है. ओके, व्हाट आर पॉइंटर्स इन सी? हैं, पॉइंटर्स, पॉइंटर्स, हाउ कैन यू डिफाइन अ पॉइंटर इन सी? सर ऐसे पॉइंट लगा देंगे, इसमें पॉइंट पॉइंटर हो जाएगा. वाओ, इतनी गहरी अंडरस्टैंडिंग. सो अगर आपके कॉन्सेप्ट से क्लियर नहीं है, कोई आपसे जो पूछेगा यू कैनॉट क्लियर, पर लेकिन आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है, इवन सिंगल इंस्टीट्यूट में अप्लाई करेंगे, यू कैन क्रैक इट, बिकॉज इट इज ऑल अबाउट conceptual clarity. So just get your concepts right. और अभी जो समय है ना, is not a jack of all trades. No. Instead of being jack of all trades, specialize in something. जैसे computer science है, I'm from computer science background, I give example of computer science. Be very good in something. If you are in database management system, you should be very pakka in DBMS. In case you are in operating system, then be very pakka in operating system. In case you are into coding, then you should be very pakka in coding.
in case in coding also, in case you want to be pakka, Java, that means Java. But in case you are jack of all trades, मैं मेरे को सब कुछ थोड़ा थोड़ा आता है, थोड़ा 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 आता है. ऐसे लोग इंटरव्यू में फंस जाते हैं, क्योंकि इंटरव्यूर आपसे पूछेगा, ओके यू हैव डन योर कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग, व्हाट इज योर स्पेशलिटी? वेल सर आई नो ग्राफिक्स. अच्छा ग्राफिक्स, अच्छा व्हाट इज वेक्टर ग्राफिक्स? सर व्हाट आई वांट टू से दैट मैन, आई मीन जस्ट लाइक यू नो समटाइम्स व्हेन जी ग्राफिक्स इन अ मैन अ कोची पांच बॉम. वाओ, इतना क्लियर आंसर. आप जाइए, गो बैक. सो इसीलिए आपके लिए जरूरी क्या है, डू नॉट बी फियर ऑफ फेलियर. आपके लिए फोकस है किस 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 पे करना है आपको, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, दैट्स इट. एंड यू नीड नॉट फियर, यू विल गेट अ जॉब. मार्केट में जॉब्स बहुत हैं, काबिल लोगों की कमी है, बहुत जॉब्स हैं. My sister is HR. She's HR head in Pune. She's HR head. And when I ask her ki jobs hai ki nahi market, kehte bhai bahut jobs hain. Bacche nalayak hain. College mein koi padhai wadhai nahi karte. When she interviews, phas jate hain. Oh, madam, ye aap kya kya pooch rahe ho madam? Madam, jobs hain. Bacche padhte likhte nahi hain aise. Otherwise, aapne suna hai na wo run chhod dar chha chhod. Kabil bana bachcho, kabil bano. सफलता तो झक मारती पीछे आती है. सो यू शुड बिकम कैपेबल इन टर्म्स ऑफ कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी एंड अल्टीमेटली यू आर ब्लेस्ड बाय लॉर्ड जगन्नाथ. बाबा व्हाई डू यू वरी व्हेन देयर इज लॉर्ड जगन्नाथ, हिज ब्लेसिंग्स आर देयर अपॉन यू. सो व्हाई वरी व्हेन देयर इज लॉर्ड हरी, देन व्हाई वरी, राइट? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. हरे कृष्ण प्रभु जी. Okay, first row over here. First row over here. Okay, there you are. Okay, तो सारे साल पीछे जा रहे थे, बोलेगा पीछे. No offense for my question. मुझे पता है आप you will not feel that to all of my peers and colleagues over here. मेरा सवाल है, जब आपने spirituality और material detachment का path choose करा, how your mom and dad felt that time? And has your mom ever scolded you of not getting married? Okay. This is the two questions. Very I have. Good question. Thank you. Meri maa ne, they were happy or they were sad? Ki I became a monk. Maine apna engineering ka sara apna career chopat kar liya maine. So were they happy or were they sad? Shuru mein they had concern. Kehte hai ki tu kya kar raha hai? Tu career kharab kar raha hai? Tu ghar rasi nahi basayega tu? So they were little concerned. But later on they were very happy कि हमारा बच्चा अलकायदा join नहीं कर रहा, हरे कृष्णा join कर रहा है. हमारा बेटा हिजबुल मुजाहिदीन को join थोड़ी कर रहा है, वो हरे कृष्णा join कर रहा है. So they were happy. So even there are people who join full time to such groups as well. Why not? There are people who join full time हरे कृष्णा. और मेरी माँ ने ये बोला कि कब तक पाखंडी कपटी साधु लोगों को उल्लू बनाएंगे, मेरा बच्चा जाएगा साधु समाज का नाम ऊपर करेगा, जा बेटा हमारा आशीर्वाद.